हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर न्यू गेमिंग वीडियो। आज हम खेलने जा रहे हैं फिर से मार्क्स गन। तो गाइस, ये एक गेम है जिसके अंदर हम कर सकते हैं किल मिल बूम धमाके। तो गाइस, अभी इस गेम की जो सबसे बुरी बात है वो ये लोड होने में बहुत टाइम लेता है। तो आपको थोड़ी देर वेट करना पड़ेगा। यार, मुझे कितना टाइम हो गया, ये लोड ही नहीं हो रहा। मैं क्या करूँ? कैसे किससे संभाल
ठीक है, आपके और अच्छा से सिस्टम फाड़ेंगे। मुझे गेम खेलना है, मुझे गेम खेलना है, मुझे गेम खेलना है। अच्छा तो मैं जाना है, ठीक है। बेटे भाई कहाँ रहता है था भाई वो बंदा? रुक मैं आगे बताता हूँ इसे। कोई नहीं भाई, ये सारे बंदे एक साथ चल रहे हैं, हमको भी एक साथ चलना पड़ेगा। मैं इसके पीछे चलता हूँ, ये तो सुनेगा नहीं मेरी।
अरे भाई आजा। Double kill. चल पे। आया जल्दी। मुझे लग रहा है कि वो जो बैठे थे ना सारे, कि वो एक साथ ही बैठे थे किसी रूम में और वो आगे हमें बजा रही थी। कुछ भी हो रहे हैं Move and look. फिर से मैं बोला नहीं कौन सा। Shot. Shot. Double kill. Headshot. Triple kill. Double kill.
मारोगे मार्क्स गन। वे भाई खेलेंगे और फुल्ली खेलेंगे। वैसे एक बुरी बात है, टाइम दे देता है इसमें, टाइम ना दे तो हाय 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 इतनी बुरी कैसे बचाऊं। पता नहीं ये कौन सी है। अच्छा ये वही वाला है। अच्छा है मैप। भाई मैंने अपनी हेल्प कर ली। अबे यहीं से मारे यार तुम, लोड तो ऑन दो। अब के शायद इनका वो है थोड़ा रुतबा। Double kill. Triple kill. Mega kill. Mega kill. Headshot. Mega kill. आया Mega kill. बोलो। छे Headshot. चलो इसको तो मैंने मार दिया पर इसने ही मेरे को मार दिया, समझ नहीं आया। चलो आ रहा हूँ तुमको भाई साहब कहाँ से आ रहे हो यार? क्या हो रहा है ये? एक के ने यहाँ पर चलो Headshot. गया। वो वापस आ जाए, इससे पहले ऊपर चलते हैं।
Double kill. Triple kill. चलो Mega kill. हो गया। चलो वो सब छोड़ो, कितने किल करे मैंने। चलो पहले जाके एक शॉट गन लेनी है मुझे। शॉट गन से चलो ठीक है, मैं मॉल गिरा दूँगा। चलो चलो भाई साहब, ये इतने सारे कहाँ से आ गए? जाते ही बजे काट दिए तो। अबे आ गए, देखा। बताते हैं तुम्हें सबको हम। Double kill. Headshot. Triple kill. मुझे कहाँ लोड हुआ हूँ ना। इसके पास शॉट गन है, ये मर जाएगा तो मैं इसकी शॉट गन देखूंगा। अबे आ जाओ यहाँ पे, मैं उसकी शॉट गन ले लेता। अच्छी यार, चल ऊपर चलने हैं, हमला हो गया। आ जाओ, घुस जाओ यहीं पे सारे के सारे, आके नहीं तो। मर यार, तू मर जा, बाहर नहीं जाना है अपन को।
चलो अपन हार गए। हम क्या करें यार, सारे बने हैं। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। होता है, होता है, होता है, होता है। जब भी सबसे ज़्यादा किल मैं नहीं करे हैं। स्पॉन हो चुका हूँ बड़ी अच्छी रफ्तार के साथ जाते हुए। भाई डायरेक्ट डायरेक्ट हेड तो मारा ना हमने, डायरेक्ट। यहाँ से तो मार नहीं सकता, उधर जाके यहाँ से बजाता हूँ। फिर से मेरे को मार दिया। अभी इधर से जाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ क्या कर रहे थे? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अरे यार किसी के पास है क्या सॉफ्टवेयर? उसके पास नहीं है। हट, मारना है यार, क्या कर रहे तू? तेरी अब आता हूँ कौन सा आना है। अबे यार छोड़ो, कोई बात नहीं। यार क्या है ये, जीने रहोगे क्या? हिलते रहना है हमेशा। तेरी की रुक जा, मरने का अबे यार डायरेक्ट फिर साथ दे, फिर साथ दे, फिर साथ दे। कंटिन्यू। मेरे पास शॉटगन होती ना, इस चीज़ का मैं बहुत फ़ायदा उठा सकता था, सच बता रही हूँ। जिनके पास शॉटगन है उन्हें चलाना नहीं आता, जिनके पास नहीं है वो बेचारे शॉटगन के लिए आपके महिला जी इनको ऐसा सबक सिखाऊंगा एक में थैंग। जो बड़े सोड़िया सत श्री अकाल।
मर जाएगा। मैं इसकी चौथी मरने यार, मर नहीं रहे। मुझे मार रहे हैं, बताया। ये उठा ली। इनकी झमाझा मारी किस्मत से मैं मारे साथ डटी, मारी किस्मत से रे क्या कर रहे हो यार? एक तो एमो नहीं है। डंका बाजे मारी को रे, डंका बाजे रे। निकल, दे दिया। ये शॉटगन लेके बैठे हैं यार सारे, ऐसे यार। चलो यार, कोई बात नहीं, अपने पास पैसे हो गए हैं यार। मुझे पैसे चाहिए, मुझे पैसे दो, मुझे पैसे चाहिए, मुझे पैसे दो, मुझे पैसे चाहिए। कितने चाहिए? 21,500। ठीक है, ऐसे जाना है, ऐसे जाके, ऐसे जाके, ऐसे जाके, बूम। निकल। मोई मोई, आई आई। दो किल कर दिए हैं मैंने। अभी मैं मेरा तीसरा किल करने के लिए आगे बढ़ रहा हूँ। अच्छा, आपन को उधर जाना है।
भाई मारने का मौका दे दे। शिट अबे यार वो ले लेगा शॉटगन। मैंने मारा उसे, मेरे को लेनी है। ले गया भाई। अभी जाके पोजीशन देता हूँ। अब मारना चालू करूँगा। नीचे एक सेकंड अबे मारने तो दो यार, मारने ही नहीं रहे। उससे पहले उसने मेरे को बजा दिया। पता नहीं ठीक है। उठाते हुए चलते हैं। तब के हम ही जीतेंगे। उठा लेते हैं। Double kill. काम आएगी आएगी। अबे यार मारने देना है।
इतनी मुश्किल से एक शॉट गन लेता हूँ। Headshot. Double kill. यहीं से बैठे हो जाऊंगा एक एक को। अंडो अंडो अंडो। चलो गाइस फाइनली हम जीते। दस किल है भाई साहब। मुझे 8,000 रुपये बस 7,000 दो। अपनी तरफ ज़्यादा प्लेयर हो तो मज़ा आए। आजकल सब बुराई का साथ ये गेम भी बराबर ही बांटता है। ऐसी तो जगह बुला के थोप दिया मैं। भाई साहब उस बंदे ने बॉम्ब डाल दिया था। मैंने सोचा उसकी आत्मा निकल गई है।
हाय हाय होय होय हाय हाय। हम जीतेंगे। अच्छे खासे पैसे मिलते रहे, बस रुके ना। मजा आ जाते हैं जब पैसे मिलते रहते हैं, रुकते नहीं है। मुश्किल तरीके से रहता है। सिक्के दे दो मुझे, सिक्के।